उल्टापुर जंगल और रंग चुराने वाली हवा। उल्टापुर जंगल की सुबह रंगों का इंद्रधनुषी उत्सव थी। लाल पीले नीले फूल पेड़ों की डालियों पर खिलखिलाते थे, जैसे प्रकृति ने अपने सबसे अनमोल गहने पहन रखे हों। हरी पत्तियां सूरज की सुनहरी किरणों में चमक रही थीं, हवा में लहराते हुए नाच रही थीं। तालाब का पानी 7 रंगों की चमक बिखेर रहा था, जिसमें मछलियां रंग बिरंगे पंखों के साथ तैर रही थीं, मानो पानी में इंद्रधनुष उतर आया हो। पक्षी अपने चटकीले पंखों से आसमान में रंगीन चित्रकारी कर रहे थे और उनके मधुर गीत जंगल को संगीतमय बना रहे थे। मोटू मेढक अपने कीचड़ स्वर्ग में लोट-पोट कर रहा था। उसका हरा रंग धूप में चमक रहा था, जैसे कोई पन्ना हो। चीकू गिलहरी अपनी भूरी चमकदार पूंछ को लहराते हुए पेड़ों पर उछल कूद मचा रही थी, जैसे जंगल की रानी हो। मैडी बंदर अपने सुनहरे चश्मे को चमकाते हुए सबसे ऊंची डाल पर मस्ती कर रहा था, गाना गुनगुनाते हुए और हवा में लट्टू की तरह घूमते हुए। लेकिन अचानक एक ठंडी चमकती हवा जंगल में बहने लगी। ये हवा साधारण नहीं थी। इसने फूलों, पत्तियों, तालाब के पानी और यहाँ तक कि जानवरों के रंग भी चुरा लिए। पत्तियां ग्रे होकर सूखी टहनियों जैसी हो गईं, फूल बेरंग मुरझा गए और तालाब धूसर होकर उदास लगने लगा। मोटू का हरा रंग फीका पड़ गया, चीकू की पूंछ बेरंग लटकने लगी और मैडी के चश्मे की चमक गायब हो गई। जंगल एक पुरानी ब्लैक एंड व्हाइट तस्वीर जैसा ठंडा और उदास दिखने लगा। जानवरों के चेहरों पर हैरानी और डर की लकीरें उभर आईं और हवा की सनसनाहट ने सन्नाटा फैला दिया। पेड़ों की डालियां चुपचाप झूल रही थीं, जैसे जंगल की आत्मा ही खो गई हो। मेरे बच्चों, रंग हमारी आत्मा है, हमारे जंगल की सांस हैं। ये बेरंग जंगल हमारा घर नहीं। इस रंग चोर हवा को रोकना होगा, वरना उल्टापुर की रौनक हमेशा के लिए खो जाएगी। हमें एकजुट होकर इसका मुकाबला करना होगा। बड़ के पेड़ के नीचे आपातकालीन सभा बुलाई गई। ठंडी हवा ने जंगल को उदास कर दिया था। मोटू मेढक का पेट भूख से पहले ही गुरगुरा रहा था और अब बेरंग कीचड़ ने उसे और चिड़चिड़ा कर दिया। चीकू अपनी बेरंग पूंछ को देखकर गुस्से में थी। उसकी तेजी भी जैसे फीकी पड़ गई थी। मैडी बंदर हमेशा की तरह पेड़ की डाल पर लटककर अपने बेरंग चश्मे को पोंछते हुए मजाक कर रहा था, जैसे बेरंग जंगल कोई सर्कस हो। अरे भिड़ो, ये क्या सीन है? जंगल तो पुरानी मूवी का सेट बन गया, सारे रंग गायब। भिड़ो, मैं तो बोलता हूँ मेरी भाई का सुपर डुपर डांस शुरू करें क्या? रंग खुद लौट आएंगे। बोलो, कौन मेरे साथ थिरकेगा? मैडी, ये मजाक का वक्त नहीं। मेरी पूंछ बेरंग हो गई और तेरा चश्मा भी फीका है। कुछ कर, वरना मैं तुझे इस हवा में उड़ा दूंगी। अरे, मेरा हरा रंग गया रे, मेरा कीचड़ भी बेरंग हो गया। कोई इस हवा को रोके, नहीं तो मैं बेरंग कीचड़ में लौट जाऊंगा। मैडी की बातों से सभा में हल्की सी हंसी छा गई, लेकिन बेरंग जंगल की गंभीरता ने सबको चिंतित कर दिया। भौरा भाई आसमान में उड़ते हुए सभा में उतरा। उसके पंखों की चमक भी फीकी पड़ चुकी थी। उसने अपनी छोटी सी सांस को संभाला और रानी को खबर दी। रानी माँ, मैंने ऊपर से देखा, ये रंग चोर हवा जंगल के दक्षिणी छोर से आ रही है। वहां एक सुनहरी चमक दिखी, जैसे कोई जादुई चीज हो। ठीक है, हमें इस चमक के स्रोत को ढूंढना होगा। बिल्लू, अपने यंत्र से रंगों के गायब होने का रहस्य ढूंढो। बबलू, भौरा भाई, दक्षिणी जंगल की निगरानी करो। चीकू, मैडी, मोटू, तुम दक्षिणी छोर पर चमक की जांच करो। गोलू और डुग्गू, बाकी जंगल की रक्षा करो। जंगल में हलचल शुरू हो गई। बिल्लू अपने नन्हे यंत्र को कंधे पर लटकाए दक्षिणी जंगल की ओर दौड़ा। बबलू और भौरा भाई ने ऊंचाई से जंगल पर नजर रखी। चीकू, मैडी और मोटू दक्षिणी छोर की ओर भागे, लेकिन रास्ते में उनकी नोक झोंक शुरू हो गई। चीकू ने मैडी को उसकी मस्ती के लिए डांटा और मैडी ने चीकू की पूंछ का मजाक उड़ाया। मोटू पीछे पीछे बस कीचड़ की बातें करता रहा। रास्ते में एक पुराना पत्थर का खंभा दिखा, जिस पर फीके निशान थे, जैसे कभी रंगीन नक्काशी हो। चीकू ने खंभे को छुआ और पाया कि उस पर रंग खजाना लिखा था।
उसने अनुमान लगाया कि शायद ये हवा किसी पुराने जादुई खजाने से जुड़ी हुई है। मैडी, मोटू, ये खंभा कहता है कि दक्षिणी जंगल में कोई रंग खजाना है। शायद ये हवा उसी की रक्षा कर रही है। अरे भिड़ू, खजाना तो मैडी भाई का डांस अब डबल झक्कास होगा। चल खजाना लूटे भिड़ू। मैडी, खजाना छोड़, मेरा कीचड़ बेरंग है और पेट गुरगुरा रहा है, जल्दी चलो। मैडी की मस्ती ने सबका हौसला बढ़ाया। तीनों ने दक्षिणी जंगल की ओर कदम बढ़ाए, जहां सुनहरी चमक और तेज हो रही थी। दक्षिणी जंगल में चीकू, मैडी और मोटू को एक प्राचीन गुफा दिखी, जिसके मुहाने पर एक चमकता सुनहरा गोला हवा में तैर रहा था। इस गोले से चमकती हवा निकल रही थी, जो जंगल के रंगों को सोख रही थी। फूलों, पत्तियों और तालाब के पानी के रंग गोले में समा रहे थे, जिससे गोला और चमकीला हो रहा था। गोले के चारों ओर छोटे छोटे रंगीन कण तैर रहे थे, जैसे चुराए गए रंगों के टुकड़े। गुफा की दीवारों पर पुरानी नक्काशी थी, जो एक जादुई गोले की कहानी बता रही थी। नक्काशी में दिखा कि ये गोला रंग खजाने का रक्षक था, जो गलती से सक्रिय हो गया। बिल्लू अपने यंत्र के साथ पहुंचा और जांच शुरू की। बबलू भैया, ये रंग संग्राहक है, पुराना जादुई यंत्र जो रंग सोख रहा है। इसका रंगीन कोर शक्ति दे रहा है और ये रंग खजाने का हिस्सा है। इसे बंद करना होगा। बिल्लू, कोई रास्ता है? मैं एक रंग वापसी यंत्र बना सकता हूँ, जो गोले की ऊर्जा को उलट देगा। लेकिन मुझे गुफा में नक्शे ढूंढने होंगे और तब तक हवा रोकनी होगी। बिल्लू ने गुफा की दीवारों पर नक्शे खोजे और एक पत्थर का टुकड़ा पाया, जिस पर यंत्र बनाने की विधि थी। वो काम में जुट गया। भौरा भाई ने देखा कि बेरंग हवा तालाब की ओर बढ़ रही थी और मछलियां उदास तैर रही थीं। रानी माँ, हवा तालाब तक पहुंच गई है, मछलियां बेरंग हो रही हैं, जल्दी करो। चीकू, मैडी, मोटू ने गुफा के पास डेरा डाला। गोला उनकी ओर बढ़ा। चीकू ने गोले को छुआ, लेकिन उसकी पूंछ बेरंग हो गई। मेरी पूंछ! मैडी, कुछ कर, वरना तुझे गोले में भेज दूंगी। अरे चीकू भाभी, गोला मेरा स्टाइल चुरा रहा है। गोला भाई, थिरक भिड़ो, थिरक। रंग चुराना छोड़ दे, जंगल में फिर से रंग जोड़ दे। हाँ, रंग चुराना छोड़ दे भिड़ो। मैडी, डांस छोड़, मेरा रंग गया, कोई रंग दे दो मुझे। मैडी की मस्ती से गोला रुका। चीकू ने लता फेंकी, लेकिन गोले ने उसे जला दिया। मोटू ने धक्का मारा, पर गोला ऊंचा उड़ गया। चीकू ने मोटू को देखकर हंस दिया। अरे मोटू, तू भूख में भी कीचड़ की बात करता है। चल, गोला पकड़। मैडी ने गाना तेज किया, गोले का ध्यान भटकाया। चीकू ने जाल बुनना शुरू किया। मैडी ने ललकारा, मोटू ने कीचड़ से मजबूत किया, लेकिन पेट गुरगुराने से जाल टूट गया। अरे मोटू, तेरा पेट है कि ढोल है? हैं? फिर से जाल बनाते हैं भिड़ो। चीकू ने गुफा में एक चमकता पत्थर देखा, जिस पर रंग खजाने का नक्शा था। उसने मैडी और मोटू को बताया कि शायद गोला खजाने की रक्षा कर रहा है। तीनों ने जाल को और मजबूत किया। डुग्गू मच्छर अपनी सेना के साथ गुफा में उतरा और गोले पर हमले शुरू किए। उसकी सेना ने हवा में पंक्तियां बनाकर गोले को तालाब की ओर ढकेला। गुड्डू ने अपनी सेना को प्रेरित किया और मच्छरों ने हवा में तीर की तरह उड़कर गोले को घेर लिया। गोलू दरियाई घोड़ा तालाब के पास खड़ा था, जहां उसने रंग बिरंगे पौधों का रस तैयार किया था, जो सुनहरी हवा की शक्ति को कम कर सकता था। गोलू को याद था कि सूखापुर में ऐसी ही हवा को रस से रोका गया था। मोटू ने गोले को रोका, पर उसका पेट गुरगुरा रहा था। चीकू लताएं बांध रही थी। मैडी गानों से ध्यान बटा रहा था। मेरी सेना, गोले को तालाब की ओर ढकेलो, एकजुट रहो और हार मत मानो। गोलू, रस तैयार रखो। ये रस गोले की चमक कम करेगा, इसे मेरे पास लाओ। मेरा रंग गया, गोला रोको, नहीं तो मैं बेरंग डूब जाऊंगा। अरे मोटू, टेंशन मत ले, गोला भाई रंग छोड़, वरना डांस में हरा दूंगा। ए बिड़ो,
रंग को लाओ बिड़ू जंगल बचाओ बिड़ू, रंग को लाओ जंगल बचाओ बिड़ू। मैडी, गाना झक्कास है। लता पकड़, गोला खींच। मैडी और चीकू ने गोला तालाब की ओर खींचा। मोटू ने लता छोड़ी, गोला फिर उड़ा। चीकू ने मोटू को देखकर हंस दिया। डुग्गू की सेना ने गोले को ढकेला। गोलू के रस ने चमक कम की, पर कुछ कण तैर रहे थे। चीकू ने रस मिश्रित जाल बनाया। मैडी ने गाने की ताल तेज की। अरे बिड़ू, गोला मेरे चश्मे पर नजर डाल रहा है। गोला भाई, चश्मा छोड़ वरना डिस्को में भेज दूंगा। मैडी, लता खींच वरना तुझे आसमान में बांध दूंगी। ये रस मेरे पेट को ठंडा कर रहा है। गोला कीचड़ में डुबो दो। चीकू ने लता से गोला जकड़ा। मोटू ने खींचा। गोलू के रस ने चमक कम की। मैडी ने कणों का ध्यान भटकाया। चीकू ने जकड़ा। डुग्गू ने बाकी कण ढकेले। गोला कमजोर पड़ गया। चीकू ने रंग खजाने के नक्शे को याद किया और जाल को और मजबूत किया। बिल्लू अपने रंग वापसी यंत्र के साथ पहुंचा। उसने रात रात जागकर गुफा के नक्शों की मदद से इसे बनाया था। ये यंत्र गोले की ऊर्जा को उलटकर रंग लौटा सकता था। बबलू और भौरा भाई ने निगरानी की। बिल्लू ने यंत्र सेट किया और सुनहरी ऊर्जा सोखी जाने लगी। कण हवा में गायब हुए और रंग लौटने लगे। पत्तियां हरी हो गईं। फूल लाल, पीले, नीले रंगों में खिलखिलाए और तालाब इंद्रधनुषी चमक से भर गया। मछलियां खुशी से छलांग मारने लगीं। चीकू की पूंछ फिर से चमकदार हो गई। मैडी के चश्मे की चमक लौटी। जंगल रंगों से सज गया और हवा में खुशी की महक फैल गई। ओहो, मेरा यंत्र काम कर रहा है। रंग वापस आ रहे हैं। बिल्लू, तू सुपरस्टार है। गोला अब सजावट का पत्थर बन गया। गोलू के रस और बिल्लू के यंत्र ने गोला निष्क्रिय किया। गोला एक सुनहरा पत्थर बनकर जमीन पर गिरा। चीकू और मैडी ने आखिरी कण तालाब में ढकेला। जंगल रंगों से चमकने लगा। मैडी ने डांस शुरू किया। अरे बिड़ू, रंग लाया जंगल बचाया, रंग लाया जंगल बचाया। बिड़ू, ये जंगल मेरा रंगीन स्विमिंग पूल है। मैडी, तेरा डांस ठीक है, लेकिन बिल्लू और गोलू ने कमाल किया। मैं फूलों की मालाएं सजाऊंगी। मेरा हरा रंग आ गया। अब कीचड़ पार्टी। जंगल में जश्न की धूम मच गई। डुग्गू ने ढोल नगाड़े बजाए। चीकू ने पेड़ों पर रंग बिरंगे फूलों की मालाएं सजाईं, जो हवा में लहराकर जंगल को और खूबसूरत बना रही थीं। मोटू ने कीचड़ में लोट पोट कर एक विशाल कीचड़ फव्वारा बनाया, जिससे चीकू और मैडी भीग गए। चीकू हंस पड़ी। मैडी ने नया गाना शुरू किया। हे रंग की शान बिड़ू हम हैं सुल्तान, रंग की शान बिड़ू हम हैं सुल्तान। गोला भगाया जंगल रंगाया है, गोला भगाया जंगल रंगाया। बिड़ू, मेरे बच्चों, तुमने साबित किया कि उल्टापुर की एकता हर संकट हरा सकती है। बिल्लू, तुम्हारा यंत्र रक्षक बना। गोलू, तुम्हारे रस ने गोला हराया। चीकू, तुम्हारी तेजी ने रोका। मैडी, तुम्हारी हंसी ने हौसला दिया। अरे रानी माँ, ये मैडी भाई का स्टाइल है। हंसी बांटो और खुशियां बांटो। हमने रंग बचाए और भविष्य का रास्ता बनाया। मेरा यंत्र रंगों की निगरानी करेगा। मुझे गर्व है। मैडी, तेरा गाना सुपरहिट था। तो कीचड़ पार्टी हो जाए। जंगल में उत्सव पूरे जोरों पर था। डुग्गू की सेना ने ढोल नगाड़ों पर नाच शुरू किया। चीकू ने पेड़ों पर मालाएं सजाईं, जिससे जंगल चमकने लगा। मोटू ने कीचड़ में सबको हंसाया। मैडी ने बच्चों को नया गाना सिखाया। बिल्लू ने एक यंत्र बनाया जो रात में रंग बिरंगी रोशनी बिखेरता था। भौरा भाई ने आसमान से जंगल की खूबसूरती निहारी। उल्टापुर का रंग चमक रहा है। यह जंगल हर संकट को हंसते हंसते जीत लेता है। महारानी चींटी ने सभी को रंगीन पत्थर बांटे, जिस पर उल्टापुर के रंग लिखा था। मैडी ने पत्थर को चश्मे पर रखकर पोज दिया। अरे बिड़ू, ये पत्थर मेरे स्टाइल को चमकाएगा बिड़ू। उल्टापुर रंगों से भर गया। गोलू ने सूखापुर के जानवरों का स्वागत किया। एक बूढ़ा कछुआ बोला कि उनके जंगल में भी ऐसा गोला आया था, लेकिन एकता ने उसे हराया।
बच्चे मैडी के गाने पर नाचे, चीकू ने फूलों की बारिश की, बिल्लू का यंत्र रोशनी बिखेरता रहा। उल्टापुर ने हमें एकता का सबक सिखाया। हमारा जंगल सदा सतर्क रहेगा। उत्सव देर रात तक चला। भौरा भाई ने आसमान से चमक निहारी। उल्टापुर की चमक और एकता को कोई नहीं हरा सकता। उल्टापुर का बल उसकी एकता में है। हमारा जंगल विश्वास, सहयोग और हंसी का जंगल है। जंगल जश्न में डूब गया। मैडी ने एक नया गाना गाया। बिड़ू, जंगल तैयार, हर हवा से जीत हमारी बिड़ू। रंगों का मेल, एकता का खेल, रंगों का मेल, एकता का खेल, उल्टापुर है सुपर कबेल बिड़ू। चाहे रंग चुराने वाली हवा हो या कोई और संकट, एकता, हिम्मत और हंसी की ताकत से सब कुछ वापस लाया जा सकता है। सच्चे दोस्त और समझदार नेता के साथ जंगल हर मुश्किल को हंसते हंसते जीत सकता है। उल्टापुर ने सिखाया कि जब दिल में हौसला, होठों पर हंसी और दोस्तों का साथ हो तो दुनिया के सारे रंग हमारे साथ नाचने लगते हैं। हर चुनौती को प्यार और सहयोग से जीता जा सकता है, और सहयोग से जीता जा सकता है। और उल्टापुर का हर जानवर इस बात का जीता जागता सबूत है।